शहर के नेहरू नगर में एक दर्दनाक घटना घटी जहां 32 साल के युवक की कार्डियक अरेस्ट से मौत हो गई। यह अपनी बेटी के साथ बाजार में सामग्री खरीदने के लिए दुकान पर गए हुए थे, जहां अचानक से वे गिर पड़े। पुलिस के अनुसार मृतक विजय ढोली नेहरू नगर का निवासी था। बीती रात वह अपनी बेटी के साथ घर के नजदीक एक डेयरी पर सामग्री खरीदने के लिए गया हुआ था। वहां उसने सामान खरीदने के लिए जैसे ही जेब से रुपए निकाले, कुछ ही मिनटों बाद वह अचानक जमीन पर गिर पड़ा। आसपास खड़े हुए लोगों ने तुरंत उसे उठाने की कोशिश की, लेकिन वह दोबारा नहीं उठ पाया। कुछ देर तक रहवासियों ने उसे संभालने की कोशिश जरूर की, फिर उसे अस्पताल भेजा गया, लेकिन उसकी जान नहीं बच पाई। डॉक्टरों का कहना है कि युवक को अचानक हार्ट अटैक आया, जिससे उसकी मौत हो गई है। मृतक विजय ढोल बजाने का काम किया करता था। पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई।